ভারতীয় মৌসুম ভবন জুড়ে যে আবহাওয়ার পূর্বাভাস জারি করেছে সে এক নজরে জেনে নেওয়া যায় अगर हम बात करें सिनॉप्टिक सिस्टम्स की तो कोई खास सिनॉप्टिक सिस्टम आज काम नहीं कर रहा है सिवाय एक उत्तर पूर्वी आसाम पे एक साइकिल सर्कुलेशन है बाकी कोई खास पश्चिमी पश्चिमी विक्षो भी कोई काम नहीं कर रहा है एक नया पश्चिमी विक्षोभ फीवल वेस्टर्न डिस्टर्बेंस उन्नीस जनवरी से आ, काम कर सकता है उसका प्रभाव देखने को खासतौर से पश्चिमी हिमालय तो क्षेत्र जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड में हल्के से मध्यम स्तर की वर्षा और हिमपात के साथ देखे जाने की संभावना है अगर हम बात करें हाईलाइट्स की तो घने से घना कोहरा जो है देखे जाने की संभावना देर रात और सुबह के टाइम पे पूर्वी और और पूर्वोत्तर राज्यों में आने वाले दो से तीन दिनों तक बनी हुई है अगर हम बात करें टेम्परेचर के अनुमान की तो टेम्परेचर अभी अगर हम स्थिति की बात करें तो अभी अब अब नॉर्मल टेम्परेचर उत्तर पश्चिम भारत में ज़्यादातर स्टेशन में बने हुए हैं वहीं मध्य भारत और उससे सटा हुआ पूर्वी भारत वहाँ पर भी टेम्परेचर सामान से ज़्यादा बने हुए हैं और बाकी कैसे कि अगर बात करें गुजरात महाराष्ट्र वहाँ पर भी टेम्परेचर सामान से ज़्यादा बने हुए हैं और बाकी के क्षेत्र में टेम्परेचर सामान के आसपास बने हुए हैं तमिलनाडु केरला में टेम्परेचर अभी सामान से ज़्यादा और पूर्वोत्तर राज्यों में टेम्परेचर सामान से ज़्यादा बने हुए हैं अगर इसके पूर्वानुमान की बात करें तो धीरे धीरे टेम्परेचर में आने वाले 24 घंटे में दो डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट होने की संभावना बनी हुई है उत्तर पश्चिम भारत में और उसके बाद उसमें कोई खास बदलाव आने वाले चार दिनों में होने की संभावना नहीं है और बात करें अगर हम मध्य भारत की तो वहाँ पर भी दो से तीन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आने वाले तीन दिनों में गिर सकता है उसके बाद उसमें भी कोई खास बदलाव होने की संभावना नहीं है बाकी के क्षेत्रों में कोई खास बदलाव होने की संभावना नहीं है सिवाय पूर्वी भारत में चौबीस घंटे के बाद वहाँ पर तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस की सीन फॉल मिनिमम टेम्परेचर में देखने को मिल सकती है बात करें पूर्वानुमान के आने वाले सात दिनों की तो कोल्ड वेव की स्थितियाँ पंजाब और हिमाचल प्रदेश में कल सुबह देखे जाने की संभावना है इसके अलावा बिहार में भी कोल्ड डे की स्थितियाँ देखे जाने की संभावना आज बनी हुई है नाना कोरा खासतौर से पूरी भारत और पूर्वोत्तर राज्यों में और उड़ीसा में पश्चिम बंगाल आदि में देखे जाने की संभावना है ठंडेस्ट की एक्टिविटी लक्षद्वीप में रह सकती है अगर हम कल की बात करें तो कल भी कोल्ड वे की पंजाब हिमाचल प्रदेश और कोल्ड डे की खासतौर से बिहार पश्चिम बंगाल और इसके अलावा जो पूर्वोत्तर के राज्य वहां पर बनी रह सकती है इसके अलावा उड़ीसा में भी और पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी घना कोहरा पच्चीस तारीख को भी देखे जाने की संभावना है छब्बीस तारीख की बात करें तो घना कोहरा पूर्वोत्तर राज्यों में और तटीय उड़ीसा में देखे जाने की संभावना है कोल्ड डे की स्थितियाँ में बन सकती हैं। अगर सत्ताईस से लेकर के तीस तारीख तक की हम बात करें तो कोई खास वेदर वार्निंग यानी कि मौसम की चेतावनी भारत मौसम विज्ञान विभाग की तरफ से अभी जारी नहीं की गई